Hi, I am Soumya. You can call me Soumya. Currently, I am a 2027 GATE aspirant. आज मुझे भी किसी आईआईटी, एनआईटी या ट्रिपल आईटी के हॉस्टल में होना था। गाइस, क्या आपको पता है कि आईआईटीज में ना इसे ओकेशनल लेकिन मेरी रियलिटी कुछ और है। सिर्फ 6 मंथ्स और एक रूम जहाँ से मुझे अपना फ्यूचर बनाना है। सच कहूँ, जितना पढ़ना चाहिए था उतना पढ़ नहीं पाई और देखते ही देखते सिर्फ 6 मंथ्स बच गए। There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. डर लगता है क्योंकि लोग 1-2 साल से प्रिपेयर कर रहे हैं और मैं अब स्टार्ट कर रही हूँ। Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good. लेकिन फिर मैंने सोचा ये 6 मंथ्स वैसे भी निकल जाएंगे, या तो ये रिग्रेट करूँगी या अपनी पूरी जान लगा दूँगी। आज से नो एक्सक्यूजेस, नो कंपैरिजन, बस लेक्चर्स, PYQs, रिवीजन और मॉक्स, और रोज़ थोड़ा सा और बेटर बनना है। You put down the phone, you've nowhere to go. Get back on the road, yeah, it's so dotted line, the red stop sign, no room to go slower. You do it today, you do it again in a week, ये वीडियो मैंने खुद के फ्यूचर सेल्फ के लिए बनाया है। जब मैं इसे दोबारा देखूं तो बस इतना कह सकूं, तूने कर लिया। अगर तुम ये देख रही हो, आई होप वी मेड इट।